Hadi hadi. Şşş. Hadi. Şşt. Gel. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल तुर्किश को। ये देखें एक ब्रीडर अंदर किया है दूसरे फार्म से निकाल के। इस फार्म में है नहीं, पूछूं ब्रीडर नहीं था तो इसलिए इनको इधर लेकर आए। ये गाय बोली एक बहुत ख़तरनाक है ये ब्रीडर, बहुत ख़तरनाक। एक टैंकी भी फाड़ दी थी पानी वाली बहुत, उसने वो सामने नज़र आ रही है। गाय बोली है। मेरी वीडियो पूरे देखा करें, लाइक और शेयर भी कर दिया करें। ये देखें दो गाय जो है ना बोल पड़ी हैं, इसलिए इनको अंदर किया है। बहुत ख़तरनाक है ये ब्रीडर। देखिए ये आज मौसम बहुत जो है ना चेंज हो चुका है। 2 दिन बारिश रही है, वो हफ्ता एक पूरा जो है ना कि मौसम चेंज रहा है, बिल्कुल धूप निकली हुई थी। अब जो है ना सर्दी बनी हुई है। रात हल्की हल्की बारिश आई है, रुक गई है। रात हल्की बारिश आई है, रुक गई है, लेकिन अब देखें मौसम बहुत तेज़ बना हुआ है, बारिश का मौसम बना हुआ है। यह हमारा बड़ा फार्म, सुबह शाम इनकी मिल्किंग होती है। कीचड़ बहुत ज़्यादा है और माशाल्लाह दूध इनका अब बढ़ चुका है। पहले थोड़ा सा ऐसे समझे कि मिसाल दे रहा हूँ कि 20 लीटर था, अब इनका 3-4 लीटर एक गाय पीछे लीटर बढ़ चुका है। क्यों, मौसम एक जो है ना सर्दी भी है जो है ना, और थोड़ा चारा डालना शुरू कर दिया है। जब चारा डालते हैं तो दूध इजाफा हो जाता है ज़्यादा चाहते हैं आप लोगों से। अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा। देखें स्पीड अंदर जा रही है।